विषम प्राकृत संख्याओं का नाम तो सुना होगा और उनका औसत पूछ लिया जाए तो और भी आसान हो जाएगा। क्या है, पूछ रहा है कि 100 तक की सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। 100 तक की विषम संख्याएं जो हम बात करें क्या होती है, 1, 3, 5, 7, 11 अप टू 99। लास्ट नंबर 99 होगा। तो क्या पूछा है, सभी का औसत क्या होगा। तो वैसे तो समांतर श्रेणी से कर सकते हो, फर्स्ट प्लस लास्ट, यानी 1 और 99 की बात करें तो 1 और 99 को जोड़ के 2 का भाग लगा दो तो 100 बटा 2 यानी 50 आ जाएगा। एक तरीका तो ये हो गया। सेकंड तरीका, ये संख्याएं कितनी है, 50। तो देखो योग क्या होता है, योग होता है n स्क्वायर और संख्याएं कितनी n है तो n से n डिवाइड कर दो, संख्या कितनी है 50। तो इससे भी आपका आंसर निकल कर आएगा। नहीं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है।